नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम जानेंगे बलगम वाली खांसी के इलाज के बारे में। खांसी फेफड़ों को थका देने वाला रोग होता है। खांस खांस कर सीना दर्द करने लगता है। खांसी एक ऐसी बीमारी है जो छोटे रूप में शुरू होकर बड़े रोग का रूप धारण कर लेती है। इसलिए हमें इस बात से सचेत रहना चाहिए कि खांसी कोई बड़ा रूप ना ले ले। इससे पहले उसका उपचार करके उसे खत्म कर दें। कई लोग तो इसको ख़त्म करने के लिए बलगमी खांसी की दवा का सेवन करते हैं, लेकिन वह पूरी तरह से जड़ से आराम नहीं करती। इसलिए हम आपको जड़ से आराम देने वाले कुछ घरेलू उपाय और आयुर्वेदिक नुस्खों के बारे में बताने जा रहे हैं। दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी में बलगम नहीं आता और बलगम वाली खांसी में खांसी के साथ साथ पीला या सफ़ेद बलगम भी आता है। बलगम वाली खांसी के जो लक्षण हैं दोस्तों, वो इस प्रकार है कि गले में दर्द होना शुरू हो जाता है, गले में खराश का एहसास होता है, बोलने में परेशानी आती है, पानी या कोई भी खाने की चीज़ या पदार्थ निगलने से परेशानी आती है, खांसी ज़्यादा आती है, खांसी में बलगम नहीं आती, गले में सूजन आ जाती है, किसी भी चीज़ के संपर्क में आते हैं खांसी बढ़ जाती है, खांसी के साथ पीला बलगम आना, खांसी के साथ सफ़ेद बलगम आना। और बलगम की खांसी के जो कारण है दोस्तों, धुएं के इन्फेक्शन के कारण, धूल के इन्फेक्शन के कारण, गले या फेफड़े के किसी बीमारी के कारण, किसी एलर्जी के कारण, साइनस के इन्फेक्शन के कारण और निमोनिया के कारण, गले में कुछ अटक जाने के कारण या गले में सूजन आ जाने के कारण, गले में श्वास नली में या धूल या संक्रमण से होने के कारण। आइए अब जानते हैं कुछ घरेलू उपायों के बारे में। दोस्तों, बलगम वाली खांसी के घरेलू इलाज में अदरक लें और इसके छिलके को हटा दें। अब इस अदरक से एक मटर के बराबर टुकड़ा काट लें और इस टुकड़े को मुंह में रखकर चूसें। इससे बलगम आसानी से निकल जाता है। आंवले को सुखाकर पीसकर उसका चूर्ण बना लें और इसी तरह मुलट्ठी का भी चूर्ण बना लें। इन दोनों को मिलाकर रख लें और 1 चम्मच दिन में 2 बार खाली पेट इसका सेवन करें। बहेड़ा वृक्ष की छाल का टुकड़ा लें और उसे अपने मुंह में रख लें और धीरे धीरे इस टुकड़े को चूसते रहें। बलगम वाली खांसी से आराम मिलेगी। घरेलू नुस्खे में आप लगभग 1/4 कप पुदीने का रस निकाल लें और भगोने में 1/4 कप पानी गर्म करें। दोनों को मिलाकर दिन में 3 बार इसका सेवन करें। खांसी की बलगम निकालने के लिए सिरप के रूप में लौंग का इस्तेमाल करें। थोड़ी सी लौंग को पानी में डालकर उबालें और इसे तब तक गर्म करें जब तक पानी आधा न रह जाए। ऐसा करने पर यह काढ़े की तरह बन जाएगा, आपने जिसका सेवन करना है। थोड़े से तुलसी के पत्ते लें और उसका रस निकाल लें। करीब 4 से 5 चम्मच चीनी लेकर इस रस में मिलाएं। इसका शरबत बना लें और रोजाना 1 चम्मच इसका सेवन करना है आपने। तुलसी का यह घरेलू उपाय बलगम को पतला कर देता है, जिससे आसानी से निकल जाता है। जितना ज़्यादा हो सके केले और शहतूत का सेवन करें। केला और शहद दूध बलगम खांसी में बहुत ज़्यादा लाभदायक है। 5 ग्राम मुलट्ठी का चूर्ण बना लें और उसे पानी में डालें। इस पानी को गर्म करें और उसे तब तक उबालें जब तक यह पानी आधा न रह जाए। इस मिश्रण का सुबह शाम 2 बार सेवन करें। तुलसी के आयुर्वेदिक उपाय की तरह यह भी बलगम को पतला करने में सहायक है। यह भी बलगम वाली खांसी की सिरप की तरह काम आता है। थोड़ी सी हल्दी पीस लें और उसे अजवाइन तथा सौंठ के साथ मिला लें। इस मिश्रण से 1 चुटकी मिश्रण निकालकर शहद में मिलाकर इसका सेवन करें। अगर आप बलगम को पतला करना चाहते हैं तो इसके लिए एक और उपाय है। थोड़ी सी राई, सेंधा नमक और मिश्री को मिलाकर सुबह शाम सेवन करें, कफ आसानी से निकल जाएगा। अमल ताश का गुदा निकाल लें और गुड़ को पीसकर इस गुदे में मिला लें। अब इस मिश्रण को सुपारी के बराबर गोलियां बना लें और इसका गर्म पानी के साथ सेवन करें। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिनकी सहायता से आप बलगम, पुरानी से पुरानी जमी हुई और खांसी को आराम से दूर कर सकते हैं, उससे छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके, क्योंकि आगे मौसम आ रहा है ऐसा ही सर्दी का, जिसमें इस चीज़ों की जरूरत पड़ती रहती है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।